इस 50 ग्राम की वीडियो में 1 किलो मजा आने वाला है, क्योंकि किलचोरा शॉटगन से चमत्कार दिखाने वाला है। और एक झंडू मेरे साथ ही आया है, लगता है इसको इसकी मौत ने बुलाया है। अगर ऑटोगन मिल गई तो भाई धुआं उठा दूंगा। ओ भाई शॉटगन मिल गई, कोई नहीं, इससे भी टपका दूंगा। लो भाई दोनों भाई खाली हाथ, चलो प्रसाद लेकर जाओ। और जब तक दूसरे को टपकाओ पबजी वाले भाइयों तुम सब्सक्राइब दबाओ। और लो इसकी पेटी को भी मिल गई शांति। अब जो नीचे इसकी बुआ का लड़का है उसकी पेटी से धुआं उठाते हैं। क्या बात, मजा नहीं आया? तो लो फिर अब तबाही मचाते हैं। बहुत कूदने लग रहे हैं, अब इनको लोबी में पहुंचाते हैं। तो लो भाई चुन्नू भी गया, मुन्नू भी गया और टुन्नू भी गया। अब बोलो कि भाई किलचोर आज तो लाइक सब्सक्राइब दबाते हैं।